हाय गाइस, वेलकम बैक हेल्थ मेडिसिन यूट्यूब चैनल। गाइस, हम आज बात करेंगे टोरेक्स टैबलेट के यूज, साइड इफेक्ट और डोज के बारे में। वीडियो लास्ट तक देखना, लास्ट तक देखोगे तभी आपकी समझ में आएगा। तो चलिए गाइस, बिना देरी के वीडियो शुरू करते हैं। गाइस, बात करते हैं इसके कॉम्पोजिशन की। इसके अंदर साल्ट होता है डेक्स्ट्रो मिथोराफेन 10 mg, फेनरामिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg होता है, क्लोरोफेनरामिन मेलिटेट 2 mg होता है। गाइस, इस टैबलेट की मैन्युफैक्चरिंग करती है टर्क्यू फार्मास्यूटिकल कंपनी। इसका एक 10 टैबलेट का एक स्ट्रिप 70 रुपये का मिलता है। गाइस, बात करते हैं इस टैबलेट के यूज़ की बेनिफिट के बारे में। नज़ला जुकाम में इसका यूज़ होता है और एंटी अस्थमिक कफ में भी इसका यूज़ होता है। पोस्ट सर्जिकल कफ में भी इसका यूज़ होता है और गाइस, बूफिंग कफ में भी इसका यूज़ होता है। ड्राई कफ में भी इसका यूज़ होता है और गाइस, क्रोनिक कफ में भी इसका यूज़ होता है और गाइस, स्मोकर्स कफ में भी इसका यूज़ होता है। गाइस, बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट की। नोजिया, वोमिटिंग, डायरिया, रेडनेस, चक्कर आना, कमजोरी, एब्डोमिनल पेन वगैरह आदि इसके साइड इफेक्ट हैं। गाइस, बात करते हैं इस टैबलेट की डोज की। वैसे तो किसी भी मेडिसिन की डोज एज, वेट और कंडीशन पर डिपेंड करती है। बात करते हैं इसकी जनरल एडल्ट डोज की। एक टैबलेट बीडी लेते हैं खाना खाने के बाद। गाइस, बात करते हैं इस टैबलेट की सावधानियों के बारे में। इस टैबलेट का यूज़ कौन ना करे। अगर किसी को लीवर किडनी की कोई डिजीज़ है तो वह इस टैबलेट का यूज़ ना करें। प्रेगनेंसी में अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर कर लें। गाइस, कोई भी मेडिसिन खुद से ना लें, अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर कर लें। ऑफकोर्स गाइस, वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, वीडियो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो में।